अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमारे पास आयोडियोनिक का रॉयल 10 प्लस मॉडल आयोडियोनिक स्पीकर है, जिसको हम ऑन करके उसका वॉल्यूम बढ़ाते हैं तो इसका साउंड फौरी तौर पर बंद हो जाता है। तो ये देखें दोस्तों, इसका साउंड बंद हो गया। अब जैसे ही हम इसको चार्जर लगाते हैं तो फिर इसकी आवाज़ आ जाती है। अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आपके आयोडियोनिक स्पीकर में है तो आप उसको किस तरह ठीक कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले आप स्पीकर में लगी हुई बैटरी को चेक करें कि वो अपना काम कर रही है या नहीं। इस बैटरी को चेक करने का तरीका मैंने एक वीडियो में बताया हुआ है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहाँ से ये वीडियो देख सकते हैं। और उसके बाद अगर बैटरी बिल्कुल ठीक है तो आपने इस एम्पलीफायर बोर्ड को निकाल लेना है। यहाँ पर ये एक छोटा सा ट्रांजिस्टर लगा होता है, इसको यहाँ पर ग्राउंड कर देना है तो साउंड आ जाएगा। अगर फिर भी साउंड नहीं आता तो आपने ये वोल्टेज चेक कर लेनी है। अगर इनमें से कोई एक वोल्टेज भी नहीं आएगी तो ये स्पीकर का साउंड नहीं आएगा। आपने ये वोल्टेज लाजमी चेक कर लेनी है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं इसका D403 निकाला हुआ है। उसकी वजह से इसके 10 वोल्ट बैटरी पर नहीं बन रहे थे, सिर्फ चार्जर पर ही ये बन रहे थे, जिसकी वजह से ये चार्जिंग पे चल रहा था और बैटरी पर नहीं चल रहा था। तो आपने D403 के सेंटर पिन से लेकर यहाँ इस ट्रांजिस्टर पर एक 1K का रेजिस्टर लगा देना है। उसके बाद आपका स्पीकर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये देखें, मैंने इसको ऑन कर लिया है। अब मैंने ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। तो ये देखें दोस्तों, अब ये बिल्कुल ठीक तरीके से चल रहा है, फुल आवाज़ पर बिल्कुल ठीक तरीके से चल रहा है।